बड़ौदा के अंदर हमारी मशीन लाइन बोरिंग कर रही है। इंडस्ट्री का वाल्व के अंदर 200 mm का लाइन बोरिंग कर रही है। यह मशीन 300 से लेकर 600 तक लाइन बोरिंग करती है और ऑटोमेटिक वेल्डिंग भी करती है। रेडी स्टॉक है 1 ईयर की वारंटी के साथ। बेंगलोर ऑफिस और राजस्थान में रेडी स्टॉक है। खरीदने के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।